ये काम बस देखने में इजी लगता है और उतना इजी है नहीं। ये छोटी छोटी हैबिट्स लाइफ को इंस्टेंटली चेंज कर देती हैं। और आज हम बच्चों की तरह पार्क में खेल रहे थे। आज के खाने में बनाएंगे दम आलू, चावल, रोटी, सब्जियां लेके चलते हैं। मुझे लगता है मेरी आधी प्रॉब्लम तो खाना खाने से ही सॉल्व हो जाती है। क्या आप भी उनमें से हो कि जिसका मूड ऑफ हो या अच्छा नहीं लग रहा हो, थोड़ा कुछ खाने में बहुत अच्छा लगने लगता है? तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना। किचन बहुत ही गंदा हो गया है, मतलब टाइल्स पे पूरे तेल चिपका हुआ है और इधर पूरा स्लेब गंदा हुआ है। तो चलते हैं, आज इसकी सफाई करना कंपलसरी हो गया है। आज इसकी सफाई करना। जब आसपास सब साफ रहता है तो दिमाग में थॉट्स भी बहुत साफ सुथरे आते हैं। इस बात के लिए तो मैं आज अबू से या तो पैसे लूंगी या तो एक कप चाय लूंगी, तभी जाके मुझे मजा आएगा। माँ बाप यूं ही नहीं बोलते कि जब खुद पर बीतेगी ना तो पता चलेगा। हाँ, पता चल रहा है, किचन साफ करना पड़ रहा है। मैंने अपने घर में कभी किचन जैसी चीज साफ नहीं करी। मम्मी चिल्लाती रह जाती थी और मैं मना करती रह जाती थी। अब यहाँ खुद ही सारी चीजें करनी पड़ रही हैं। मुझे खाना बनाना सबसे आसान चीज लगती है। खाना चाहे जितने लोगों का बनवा लो, पर उसके बाद जो रायता फैलता है ना, वो मेरे बस की बात नहीं है। अब इतना थक गए हैं कि बिना पेट पूजा करे तो शरीर को संतुष्टि नहीं मिलने वाली। तो चलो खाना खाते हैं। आज के खाने में है, मैं बता चुकी हूँ पहले कि आज के खाने में क्या है, मुझे बस दिखाना है। आलू पराठा, चावल और ये वो आलू का मसाला बचा है वो। आजकल बाहर वॉक करने में बड़ा मजा आने लगा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जंगल जलेबी मिलती है खाने को। क्या आप जानते हैं जंगल जलेबी किसे कहते हैं? मुझे कमेंट करके बताना। और नहीं जानते तो मैं आपको बताऊंगी। क्या था? रुको, पकड़ लेना, इसको ऊपर पकड़ो। चलो 1 2 भाई मजा आ गया आज तो। पार्क में वो जो रोल करने वाला झूला होता है उस पे झूले, और हम तीनों ही झूल रहे हैं। और भी 2-4 झूले थे, मजा आ गई थी वहाँ पे। अब चलते हैं चावल डालने, खाना बनाने मतलब, क्योंकि दाल पका दिया था, दाल चावल ही बनाना है, चावल बनाना है। बहुत दिन से बड़ा मन कर रहा है कि कुछ नया अचार बनाया जाए। जो भी बनाऊंगी आपके साथ शेयर करूंगी। फिलहाल मैंने अभी भरवा मिर्च का अचार बनाया है और खाने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ना बहुत ज़्यादा तेल, ना बहुत ज़्यादा खट्टापन, मज़ेदार। और अगर आपको रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट कर देना।